हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल कृष्णा की प्यारी दुनिया। तो फ्रेंड्स, अगर आपने अभी तक मेरी चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए और प्लीज़ बेल बटन को प्रेस ज़रूर कर दीजिए, जिससे कि आपको मेरी वीडियो का नोटिफिकेशन मिल जाएगा और जैसे ही मैं अपलोड करूँगी वीडियो वैसे ही आपके पास पहुँच जाएगी। तो फ्रेंड्स, चलते हैं बनाते हैं आज हम एग सूप। तो मैंने इसके लिए ले लिया है 100 ग्राम ब्रोकली, एक मीडियम साइज का प्याज लिया है इसके लिए मैंने, 2 मीडियम साइज के टमाटर, धनिया पत्ती, नींबू आधा टुकड़ा, 5-6 काली मिर्च को कूट लिया था, लहसुन 4-5 कली और अदरक और लहसुन को ज़्यादा रखना है। और ये कॉर्नफ्लोर को अच्छे से घोल लिया है। बस इसको हम कर देंगे साइड में। ये मैंने लिए हैं 3 एग, इनको हम एक बॉल में या ग्लास में फोड़ लेंगे। इनको हम अच्छे से अब मिक्स कर लेंगे और इसमें हम थोड़ा सा नमक भी डाल लेंगे और फिर अच्छे से मिला लेंगे। मतलब अच्छे से फेंट लेना है जिससे कि इसमें थोड़ा सा झाग आ जाए। उससे क्या होगा ना, जब आप सूप में डालेंगे तो ड्रॉप जो है ना अच्छे से फैल जाएंगे। ये लीजिए, तैयार हो गया है बटर। इसको साइड कर देंगे। ये मैंने एक पैन या कढ़ाई आप ले लीजिए, उसमें मैंने 1 बड़ा चम्मच बटर डाला है। आप चाहें तो घी भी डाल सकते हैं, बट बटर से ही ज़्यादा टेस्टी लगेगा। इसमें हम डाल देंगे लहसुन की कली, और अगर आप लहसुन नहीं खाते हैं तो आप स्किप भी कर सकते हैं। लहसुन को एकदम ब्राउन नहीं करना है, हल्का सा सौते करना है। ये मैंने अदरक डाल दिया है। अदरक लहसुन को अच्छे से थोड़ा सा सौते कर लेंगे, एकदम जलाना नहीं है इनको। अब इसमें हम प्याज डाल देंगे। प्याज को भी मिक्स कर लेंगे अच्छे से। और प्याज को ज़्यादा भी भूनना नहीं है, एकदम ब्राउन नहीं करना है। आप ज़्यादा इसको ब्राउन कर देंगे ना तो टेस्ट कड़वा अजीब सा मतलब आने लगेगा उसका सूप का। हमें प्याज हो गई है। अब हम इसमें डाल देंगे टमाटर, इनको भी अच्छे से चला लेंगे। और टमाटर के बाद हम इसमें डाल देंगे ब्रोकली, लेकिन अभी हम टमाटर को हल्का सा पकाएंगे, उसके बाद ब्रोकली डाल देंगे। अब हमने इसमें देखिए ब्रोकली डाल दी है। बस अब इन दोनों को थोड़ा सा आधा मिनट बस ऐसे चला लेंगे। उसके बाद इसमें नमक डाल देंगे स्वाद अनुसार। नमक से दोनों सब्जियां गल जाएंगी। अब बस इसमें मैंने 2 गिलास पानी डाल दिया है।
आपको ज़्यादा अगर लिक्विड चाहिए तो आप ज़्यादा 1 गिलास और पानी बढ़ा सकते हैं, उससे कुछ फ़र्क नहीं पड़ेगा। और मैं इसमें विनेगर का यूज़ नहीं कर रही हूँ, नींबू डाल रही हूँ क्योंकि एक एकदम हेल्दी सूप बन रहा है। फिर इसमें उबाल आ गया है, बस जैसे ही उबाल आएगा हम नींबू डाल देंगे। नींबू आप कम ज़्यादा अपने हिसाब से कर सकते हैं। मैंने चौथाई नींबू डाला है, कम खट्टा किया है। अगर आपको ज़्यादा खट्टा चाहिए तो आप आधा नींबू भी डाल सकते हैं। बस इसको अभी हम 2 मिनट ऐसे ही पकाएंगे जिससे कि सब्जियां अच्छे से पक जाएं। बस सब्जियां जैसे पक जाए बस वैसे ही हम इसमें काली मिर्च का पाउडर डाल देंगे। लीजिए, अब इसको हम आधा मिनट और पकाएंगे और इसमें अब डालेंगे एग का बैटर। बस अब बैटर को हम ड्रॉप करके डालेंगे। अगर आप एक साथ डाल देंगे तो वो एक जगह बैटर बैठ जाएगा और अच्छा नहीं लगेगा खाने में भी। और चम्मच को बराबर चलाते रहेंगे। जब आप खाएंगे ना तो मुंह में एकदम वो लच्छे जैसा एकदम पड़ेगा ना, तो बहुत टेस्टी लगेगा। देखिए, मैं ना थोड़ा थोड़ा करके एकदम ड्रॉप करके ही डाल रही हूँ। वैसे ही आपको डालना है और चलाते जाना है, चम्मच को रोकना नहीं है। लीजिए, मैंने पूरा बैटर डाल दिया है और देखिए ये सारे में फैल गया है। बस इसको हम बस ऐसे ही आधा मिनट ऐसे पकाते रहेंगे। और बस आधा मिनट हो गया है, ये हम धनिया पत्ती डाल देंगे। मार्केट में सर्दियों में तो धनिया पत्ती बहुत अच्छे से आती है, तो आप बस धनिया पत्ती अच्छी मात्रा में डालिए। और ये 2 चम्मच कॉर्नफ्लोर छोटी चम्मच से मैंने डाला है। इसकी थिकनेस मैंने इतनी रखी है, देखिए, ज़्यादा नहीं मैंने लिक्विड में किया है। बाकी आपकी मर्जी, लिक्विड थिक कैसे क्या करना है वो आप वैसा रख सकते हैं। लीजिए, हमारा सूप अब रेडी हो गया है। इसको हम आधा मिनट और पकाएंगे और बस लीजिए, हमारा गर्मा गर्म सूप तैयार है। सर्दियों में बढ़िया गर्मा गर्म सूप पीजिए। एक बार सूप बना के देखिए, आप भी कहेंगे क्या सूप बना। बच्चों को तो बहुत पसंद आएगा। और आजकल आप देख रहे हैं खांसी वगैरह बहुत ज़्यादा हो रखा है। आप एग सूप ज़रूर पीजिए और देखिए इसका फ़ायदा। उसके बाद अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना मत भूलिए। कमेंट करके ज़रूर बताइए रेसिपी कैसी लगी है। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में। थैंक्स फॉर वॉचिंग, टेक केयर, बाय बाय गाइस।